ऐतिहासिक शैक्षणिक साहित्य व संस्कृतीची जोड म्हणजे स्मार्ट पुनकरनिवृत्त भारताचा मालक केले संविधानाची सुरुवात कशी वाढले मुक्यात झाली पण ते आरिवर्त श्री गणेश आय अनेक प्रस्ताव आले आणि कामासाहेब मी सगळे प्रस्ताव सुधारून आम्ही भारताच्या लोकया देशाचे मालक नाव कसे सुधारतो तुमच्या कायदा करायचा यांच्या बाबाची काय यांना कुठ यांना कुणी अधिकार दिले आणि बघा मोदीचं मायनॉरिटी सरकार असताना सुद्धा हिंमत करतात कारण सगळ्यांचे मेंदू त्यांनी सडवण्याचा प्रयत्न केले आणि त्यामुळे काय होत आहे मुसलमान जमीन कशा पाहिजे आमच्या हिंदू मंदिरांच्या म्हणजे आम्ही आता हिंदू मध्ये आम्ही वर्ण व्यवस्थेत आम्ही कुठेच नाही सगळे मंदिर ब्राह्मणांच्या बाबतीची आहेत देशभर आणि कोटीने जमीन येत कोटीने तुमची किती ओळख एकट्या जगन्नाथपुरीच्या देवाची मंदिराची जमीन सहा सहा कोटी एक अशी किती पद्धती सोन आत्ताच कोणी तरी सांगितलं एका सांगितलं की मंदिरात सोनं काढून घेऊन तिथं पितळी ठेवलेले शंकराचा यांची संपत्ती कोणी बोलायची आणि ती कोणी संपत्ती ती हिंदूंची नाही ती फक्त प्राध्यांची अशा परिस्थितीमध्ये तुम्ही असं म्हटला की आम्हाला धर्मात बोलायचेच नाही माझं राजन असं आहे की आम्ही तुमच्यापेक्षा काय वेगळ्यात असं तुम्ही समजला संविधानाने तुम्हाला सगळ्यांना एकत्र केलेलं आहे आणि संविधानाने सांगितलेले की आम्ही सगळे देशाचे मालक आहोत

हा देश काय जग सुद्धा हादरेल पंचवीस कोटी मुसलमान जर आले अरे काही सुरुवात विषयाला सुरुवात केली तेव्हा मी म्हणत होतो की आम्हाला आमची एवढी मोठी ताकद आहे की जग सुद्धा हादरेल अशी आमच्या अवस्था असताना आम्ही सगळ्या शेफ्टी घालून बसलो तेव्हा दुसरा मेसेज लागत आहे की धरून राहुल गांधी म्हणतात तथ्य आहे की डब्म जेल हो। मरण आणि पोलीस यांना दिलेले कशाला होणार आणि ज्यांना भीती वाटते त्यांनी आमच्यावर येऊ नये बसाव करा पण लोकांनी ज्यांना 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 काही हरायचं नाही सर्व हरा वर्ग जो आहे की ज्याला कशाची भीती नाही त्याने करण्याची गरज नाही म्हणजे ताकद अशी आहे

हमारे यहाँ तीन पीछे की तारीख ज्यादा अहम मानी जाती है मगर अब बोलना जरूरी है इसलिए इस मुल्क में बहुत कम लोग ऐसे हैं जिनकी मैं दिल की गहराइयों से रिसर्च करता हूँ उसकी वजह यह है कि ये मुल्क में जो सबसे बड़ा जहर सबसे बड़ा फितना है आरएसएस का मनुवाद का उसको ईमानदारी से दिल से और अपनी जान अकेली के लेकर बगैर किसी डर के मुखालफत करते हैं इसलिए मैं इनको सलाम पेश करता हूँ मौलाना फजल रहीम मुजद्दी साहब शायद आ रहे हैं यहाँ उनका एडवांस में शुक्रिया करता हूँ लेकिन बहुत सारे लोग ये बोलते हैं कि आप सबसे बात करने को तैयार हो आरएसएस और बीजेपी से बात करने के लिए क्यों तो उसकी वजह सिर्फ यही है कि वो हमारे की को खत्म कर बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने साथ, साथ मिलकर जो संविधान और आईन बनाया था जिसमें मुसलमानों की जाते ही नहीं अगर मुसलमान अपनी एक सीट देकर अपनी एक सीट परमानेंटली वर्क कर दो और मैं वक्त की टॉपिक पर जाऊँ तो बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर के लिए अपनी एक सीट वर्क करके हमने इस संविधान को इस तरह बनाने में बहुत बड़ी अहम भूमिका अदा की बावजूद इसके कि उस वक्त मुसलमान सबसे बड़ी साजिश जो पिछले कई सौ सालों में हुई इस मुल्क की तकसीम की सबसे बड़ी साजिश जो कि मुसलमानों के और भारत के खिलाफ थी उसका शिकार थे उसके बावजूद भी हमने बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में भेजा उस वक्त के हमारे इतने दानिश लोग थे आज नहीं है ये बहुत दुखी है। इससे पहले कि मैं अपना बयान आपके सामने रखूं, हाँ इससे पहले मैं ये भूल गया कि इन लोगों ने भी बहुत मेहनत करके मैं फिर सजा आज और मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि इसका कोई ना कोई हम किसी एक मजबूत रास्ते को निर्धारित करने में कामयाब रहे आज की इस महफिल से इस इस मजलिस से ऐसी मैं दुआ भी करता हूँ अल्लाह ताला तो जलील शेख साहब एडवोकेट रसूल चटानी साहब जमीर मोमिन साहब साबीर भाई सैयद साहब नजीब भाई हाफिज सल्जाम साहब और जी के मिस्त्री साहब कभी दिल से शुक्रिया अदा मैं आप लोगों से यह पूछना चाहता हूं, उसी हिसाब से मैं अपनी तकरीर पेश करूंगा आप लोग मुझसे पहले भी और उससे पहले भी सोशल मीडिया के जरिए और दूसरे जरिए से इस वक्त जो अभी अमेंडमेंट बिल आ रहा है या लाने की कोशिश की जा रही है नापाक कोशिश की जा रही है उसके बारे में बहुत तफसी से सुन चुके हैं सब लोगों से क्या आप ये चाहते हो कि मैं उस उन तफसीलों को दोबारा आपके सामने दोहराऊं या मैं अपनी तकरीर उस लाइन पे करूं या आप ये चाहते हो कि इस सब से निजात पाने का क्या रास्ता है उसके लिए मैं अपनी तकरीर करूं मैं आपसे पहले इस बारे में सलाह चाहता हूं शुक्रिया यही तो चाहिए ये सब किसाबी बातें हैं ये तो कोई भी बता देगा और मैं नहीं आपके यहाँ एक से बढ़कर एक वकील यहाँ पर है आप पकड़ेंगे उनको बुलाएंगे वो आपको तफसील से समझाएंगे आप खुद पढ़ लोगे सब माशाल्लाह पढ़े लिखे लोग बुनियादी तो बात ये नहीं है हां इस टेक्निकलिटी को मैं थोड़ी सी अर्ज करना चाहता इससे पहले कि मैं मेन वो सिर्फ और सिर्फ इसलिए आप लोगों के सामने एक समुंदर है चारों तरफ झूठ बोलने वाला वो इस कदर दीदा दिलेरी से झूठ बोलते हैं टाइम देखा, ताँग देखा ताँग... ताकि ओवर ना इस कदर दीदा दिलेरी से झूठ बोलते हैं कि आपने सफेद रंग की टोपी पहन रखी है तो आपको ही ये यकीन दिला दे कि ये सफेद नहीं काले रंग की टोपी इस कदर के मक्का झूठे बेशर्म और बेईमान लोगों का समुद्र पेड़ लोगों का समुद्र आपके चारों तरफ है जो दिन रात ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि हमारे

और उसी बुनियाद पे में बात कह मैं बात कर रहा हूं मैं बचपन से आरएसएस के लोगों के ये जो है ना ये इनका स्टूडेंट नहीं विद्यार्थी नहीं दिल्ली यूनिवर्सिटी से हम लोगों ने अपने टाइम में इन्हें बाहर निकाला था परमानेंट तो मैं आरएसएस का वर्किंग बहुत अच्छे तरीके से समझता हूं इसीलिए मैं कहता हूं कि इनसे कभी भी बात करनी ही नहीं चाहिए वो फिक्स्ड है अपने पॉइंट पर उससे नहीं हिल सकते तो जो भी लोग उनसे बात करने जाएंगे खास तौर पे बंद कमरे में वो या तो उनसे कुछ तलबगार हैं उनसे या फिर तो हजरत जो स्टेज पर तशरीफ फरमाए हैं और मौजस सामीन अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू जैसे कि आप सब जानते ही हैं आज का ये दर्जाती जलसा आप सब लोगों की तरफ से बिल जो अगस्त तो 2024 को पार्लियामेंट में पेश किया गया है उसके मुताबिक उसके खिलाफ एहतजाज के तौर पर बुलाया गया है और हम ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि हमें इस बिल को किस तरह से रिजेक्ट करने के लिए कोशिश करनी चाहिए लेकिन इससे पहले कि मैं आगे बढूं, चंद बातें इस तरफ आपकी तवज्जो मंजूर कराना चाहूंगी कि हम पहले इस बात को यहाँ मेरी बहने भी बैठी हुई हैं और कुछ लोग होंगे जो अवकाफ का वर्ड तो सुनते आए हैं जमाने से लेकिन उस पर गौर करने का हमको मौका कम मिला होगा तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊंगी कि वक्त कहते किसको नहीं आपको मालूम है कि इस्लाम में सबका और खैरात की बड़ी अहमियत है बहुत जगह जगह पर आलम नदीब ने सुखा और किया है से लाए पूछते हैं क्या खर्च करें कह दो जो कुछ बच जाए वो अल्लाह के राम में खर्च कर दो और तुम निकी को नहीं पहुंच सकते यहाँ तक कि तुम अपनी पसंदीदा और महफूब चीज़ें अल्लाह के राम में खर्च न करो ये तरलीबा थी ये तलीमान थी इस्लाम की जिसकी वजह से मुसलमानों ने अम्बल दौर से लेकर खेरा करना शुरू कर दिया था लेकिन तो और वक्त में मुसलमान आज भी सदका रहे हैं, लेकिन एक वक्त एक ऐसा सदका है जिसमें जो होता है वो बाकी रहता है और उसका जो प्रॉफिट होता है उसको पब्लिक के फायदे के लिए इस्तेमाल किया जाता है अल्लाह के दीन की सरबलंदी के लिए इस्तेमाल किया जाता है जैसे बाग का बाकी रहे और फलों को बैठ कर भी सबका कर दिया जाए ज़मीन तो बाकी रहे लेकिन ज़मीन के ऊपर स्कूल यानी खाना मदरसा मस्जिद हॉस्पिटल सराय जैसी चीज़ें कायम की जाती हैं सड़क में जो कुछ दिया जाता है वो तो ख़त्म हो जाता है लेकिन वक्त में जिस परपस के लिए जो चीज़ दी जाती है वह क्या रहती है इसलिए हम कहते हैं कि बंद की एक बार जो चीज बात कर दी गई वो जो है वक्त तो रहती है वक्त का फायदा सदियों तक उठाया जा सकता है और सबसे पहला वक्त जैसे कि कि हम जानते हैं ने किया था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जडियो तो में मिलकर लड़ा मुसलमानों के साथ मिलकर लड़ा अंदर से वो ईमान कबूल कर चुका था उसने कहा जब मैं मरूं तो मेरे साथ बात जो है वो अल्लाह की राह में खर्च कर दिए जाएंगे वो सात बाप अल्लाह के रसूल सल्लाम ने लिए और उसको वक्फ़ कर दिया अल्लाह के राम ने तो उमर ने वफ़ वक्फ़ किया जब उस्मान तला ने वक्फ़ किया हजरत अबू दादा और उम्मीद दादा ने मिलकर के वक्फ किया बाबा और जो भी हजरत ऊस्मान ने खासतौर से कुआं कुआँ था जिसके अंदर पानी मुसलमानों को पानी की ज़रूरत थी तो उन्होंने कुएं को वक्फ़ कर दिया वो तो कुआँ आये थी बाकी उसके पानी से लोग फायदा उठाते रहे एक बात अच्छी तरह से समझ लीजिए कि यही वक्त की डेफिनेशन है कि असल चीज बाकी रहे और उसकी आमदनी से उतर चल करते चले जाए अल्लाह के लिए जो चीज वक्त की जाती है वो न बेची जा सकती है वो न बेची जा सकती है न किसी को तोहफे में दी जा सकती है न किसी औलाद को विरासत में भी नहीं दी जा सकती तीनों बातें याद रखिए न बेची जा सकती है ना उसको गिफ्ट किया जा सकता है ना उसको औलाद की विरासत में यानी बाप से बेटे को जो तो जायदाद मिलती है वक्त की भी जायदाद नहीं मिल सकती बेटे को भी नहीं मिल सकती ये सबका होता है गरीबों के लिए मुस्किलों के लिए जरूरतमंदों के लिए मुसाफिरों के लिए लेकिन इस वक्त की देखभाल के लिए एक मुतवली सी पर किया जाता है जो सिर्फ ख्याल रखता है वक्त का मालिक नहीं होता वक्त का मालिक अल्लाह ताला होता है मदीना में वो होटल मौजूद है तो हजरत किया गया है हज़रत जो वक्त किया था उस पर खरीदने की कोशिश की थी उस बात लेकिन हज़रत इमाम हुसैन ने उसको बैठने से इनकार कर दिया हिंदुस्तान में जब मुसलमान आए तो बादशाहों ने वजीरों ने अमीरों ने कबीरों ने वहां तक के औखा नहीं कितने सारी अच्छी प्रॉपर्टीज है जहाँ आप जाकर के लिए बोर्ड लगा हुआ अगर आप किया आपने जगह जगह मुसलमान बेगमत के नाम की पट्टियाँ लगी हुई हैं जिससे पता चलता है कि औरतों ने भी वक्त किया है यहाँ ये मुसलमान औरतें इसलिए मौजूद हैं कि उनकी वाल उनकी पुरखों में औरतों ने भी वक्त किया है आज ही फौज तो और रेलवे के बाद सबसे बड़ी प्रॉपर्टी जो है वो वक्त की है जिस पर सरकार की बुरी नजर है और उसे हड़पने के लिए ही वक्त मिल लाया गया है अंग्रेजों ने जब बादशाह की जमीनें बादशाह चले गए मुसलमान बादशाहों के हाथ से जब हुकूमत छीन गई और अंग्रेज आ गए तो अंग्रेजों ने बादशाहों की जमीनों पर तो कब्जा किया वक्त पे भी कब्जा करने की कोशिश की लेकिन आजादी से पहले भी मुसलमान अपने वक्त की जमीनों के लिए लड़े यहाँ तक 1923 में वक्त का कानून बनाया गया ताकि वक्त की बड़ी बड़ी जायदादों की हिफाजत की जा सके इस्लामी कानून के मुताबिक बात याद रखिए बात मुझसे पहले मुकद्र ने भी बयान की कि मुतवली यानी उसका, उसका है मुसलमानों के पुरुषों की दीवी चीज है किसी सरकार के किसी अमानी अडानी के, या की याची के लिए दीवी कमी नहीं हमारा पुरुष की दीवी जायदाद है और उसकी प्रॉपर्टी उस प्रॉपर्टी की रखवाली करना उसकी केंदे के, केंदे की करना हम अच्छी तरह से जानते हैं और हम नहीं चाहते कि इस मामले में कोई हस्तक्षेप करे हिंदुस्तान की आजादी के बाद मुल्क का बंटवारा हुआ बहुत से मुसलमान पाकिस्तान और बांग्लादेश चले गए तो उन्होंने भी अपनी बहुत सारी प्रॉपर्टी अल्लाह के राम में वक्त की उन...